हेलो फ्रेंड्स, तो आजकल चल रही है क्रिसमस की ईव, तो मैंने सोचा जाया जाए कहीं बाहर। A few moments later. तो चलिए मेरे साथ बाहर। और जाते हुए रास्ते में मुझे दिखा दुर्गम चेरू ब्रिज, जो कि है बहुत खूबसूरत और अंदर से और भी ज़्यादा खूबसूरत है, और इसमें फाउंटेन शो भी होते हैं। और आगे चलते हुए वी कुड सी दिस इज कॉल्ड दुर्गम चेरू ब्रिज। और वाह क्या सीन है। वाह क्या सीन है। यहाँ पे इंडियन फ्लैग से रिलेटेड हमेशा शाम में ऐसी ही लाइट्स चलती हैं। एंड दिस इज आईटीसी कोहिनूर फ्रॉम फ्रंट। और आगे चलते हुए दिस इज सातवा नॉलेज सिटी पार्क, और यहाँ पे आपको हैदराबाद की ऑलमोस्ट सारी आईटी कंपनीज मिल जाएंगी, एंड माई मोस्ट ऑफ फ्रेंड्स वर्क हेयर। एंड फाइनली वी रीच द डेस्टिनेशन डेट इज कॉल्ड इन ऑर्बिट मॉल, जो कि आज बहुत अच्छे से सजा हुआ है क्रिसमस के मौके पर। Oh my God! Wow! और जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे ना बहुत भीड़ भी है, और बट ये बहुत अच्छा लग रहा है, सो मैंने सोचा आज मैं भी जाऊँ यहाँ पे घूमने। एंड दीज आर वी मेकिंग वीडियो। फाइनली वी headed inside, and this is Santa holding a Christmas tree. We could not see his head, but he was looking so cute, I'm telling you. Now we are on the next floor, and we could see so many decorations here. See, सच में बहुत ही अच्छा लग रहा था। फाइनली आगे चलते हुए मैंने देखा कि यहाँ पे कुछ तो हो रहा है, सो वी थॉट ऑफ पार्टिसिपेटिंग इन इट। एंड फाइनली इतनी लाइन में लगने के बाद वी हैव समथिंग सरप्राइज फॉर यू। वी गॉट दिस ब्यूटिफुल फ्री गिफ्ट, जिसकी अनबॉक्सिंग बाद में दिखाएंगे। एंड नाउ दिस इज़ अ क्रिसमस ट्री, जो कि बहुत ही बड़ा था, बहुत ही अच्छा लग रहा था, बहुत लाइटनिंग्स थी। यहाँ पे बहुत सारे लोग फ़ोटो खिंचा रहे थे, तो मुझे तो फ़ोटो खिंचाने का मौका बिल्कुल नहीं मिला। सो मैंने इसकी छोटी सी वीडियो मिली, एंड वी हेडेड टुवर्ड्स नेक्स्ट शॉप। एंड दिस वी कुड सी इन द अपर हैंड, वी कुड सी बिग फूड कोर्ट, जहाँ पे हमने कुछ नहीं खाया। सो दिस इज़ कॉल्ड बाथ एंड बॉडी वर्क शॉप। तो यहाँ पे हम गए, मैंने कुछ ट्राई किया, बट मुझे कुछ अच्छा नहीं लगा सेल होते हुए भी, तो मैंने तो कुछ नहीं खरीदा। अब मैं यहाँ गई तो यहाँ पे मुझे एक बॉडी लोशन बहुत अच्छा लगा फर्स्ट एसेंशियल्स में, जो कि मैंने लिया, और उसको मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी कि उसकी स्मेल कैसी है। वैसे वो बहुत अच्छा था, आई एम टेलिंग यू। सो अब हम बहुत थक चुके हैं, तो अब हम जा रहे हैं यहाँ से, एंड वी आर वेटिंग फॉर आवर ऑटो। फाइनली ऑटो हैज़ कम, एंड ये देखिए जाते हुए मुझे क्या दिखा, जी पुला रेडी की स्वीट्स। अगर आप हैदराबाद में यहाँ आते हो तो इसकी स्वीट ज़रूर ट्राई करिए, स्पेशली मोतीचूर के लड्डू बहुत अच्छे हैं। अब हम फाइनली पहुंच चुके हैं अपने खाने की डेस्टिनेशन पे, फूड कोर्ट में। तो हमने क्योंकि खाया नहीं, खाने का वेट किया और खाया, और हम चल दिए अपने घर की तरफ। Finally, we reached home, and I'm really so tired, friend. So please do share, subscribe my channel, and तब तक के लिए bye, good night.